यह है बुचर बर्ड। कद में छोटा लेकिन आदत में खतरनाक। ये अपने शिकार को सिर्फ मारता नहीं बल्कि कांटों पर टांग देता है, जैसे कोई कसाई अपने मांस को टांगता है। तेज चोंच, घात लगाकर हमला और फिर पेड़ का कांटा बनता है इसका हथियार। छिपकलियां, कीड़े, छोटे पक्षी और कभी कभी चूहे तक इसकी लिस्ट में होते हैं। और सबसे अजीब बात, कभी कभी बचर बर्ड शिकार को अपने प्यार को तोहफा भी देता है। बुचर बर्ड एक छोटा, सुंदर और जानलेवा पक्षी है।